अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज तुहाडे नाल असी लालामुसा शहर का मौसम शेयर करने अज इंशाअल्लाह बफजले खुदा महकमा मौसमियात ने इतने बारिश दसी हुई है और असी 3 दोस्त जोड़े हाँ वो बारिश के शवारमा खाने का साड़ा प्रोग्राम बनया और अज तुहानू जिहड़ा लाइव लालामुसा शहर की बारिश चेक कराने और नाल सालाबारी चेक कराने। नहीं दे के अज सालाबारी हुई ठीक है। इस बाद ठंडी हवा चल रही थी और दे नाल जिहड़ा है बदल जड़ा शुरू हो गया। रिम जिम प्यार दी कड़ियाँ है जनाब। असी 3 शवारमे का आर्डर दिता है और चाचू जड़ा शवारमा ला के तैयार कर रहा है। असी इनू कहा कि बोटियाँ जड़ियाँ ने ज़रा मोटियाँ मोटियाँ पाई और ये नाल जड़ा सालाबारी शुरू हो गई है। इतने जनाब ठंडा मौसम हो गया, बारिश के मोटरसाइकिल साड़ी बाहर खलोती हुई है और निके निके जड़े ने वो इंजॉय कर रहे हैं निक्कियां निक्कियां कच्चियां पा के। ये जड़ा इन्हां दियां कंडां दे उत्ते पै रही ने एन पै रही है और लेकिन जी नवी कौम है ये आराम नहीं करती और 5 मिनटों के अंदर अंदर जी सफेद चादर चिट्टी चादर सड़क के उत्ते वो खिलर गई है। बहुत जी सालाबारी हुई है और जनाब मौसम ठंडा हो गया। थोड़ी देर बाद तुहाडे नाल असीं शवारमा शेयर करने ताकि तुसीं तो खा नहीं सकते लेकिन असीं जरूर खाएंगे। हाँ कैसा टेस्ट है? की पाया बच्चे की पाया ने? भाई क्या कह रहे समझ नहीं आई। यार लालामुसा दिखा रहे हैं तेरे खोता कित्थों आना है। ਇਹਦੇ ਚ ਦੇਸੀ ਮੁਰਗੀ ਅੱਗੇ ਕਦੀ ਖਾਧੀ ਸ਼ਾਪਰ ਵੀ ਖਾਣਾ शापर फीका होना है यार। कैचअप की होंदी है ਚਟਨੀ ਚਟਨੀ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਬਾਟਾ ਕੀ ਹੈ यार ये पैप कितने वे नहीं शॉपर स्वादी है मेरा दिख गई है ओके नाज़रीन, मेहरबानी तुसीं सानूं टाइम दिता।